نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة قصص کی آیت نمبر 29 تا آیت نمبر 35 بنی اسرائیل کا اصل وطن شام بیت المقدس تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانہ میں بنی اسرائیل مصر میں آ کر آباد ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام کے 400 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں پلے بڑھے جب آپ 30 سال کی عمر کو پہنچے تو ایک قبطی کے قتل کا واقعہ پیش آیا چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکل کر مدین پہنچے اور وہاں حضرت شعیب علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور پھر ان کی لڑکی سے نکاح ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اور اس نکاح کے مہر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال تک حضرت شعیب علیہ السلام کے ہاں نوکری کی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وعدے کے مطابق 10 سال پورے کر لیے تو اس کے بعد کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فلما قضى موسى الاجل جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مقررہ مدت پوری کر چکے کیونکہ 10 سال کے اس طویل عرصے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نہ تو اپنی والدہ سے ملنے تشریف لے گئے تھے اور نہ ہی اپنے بھائی کو ملے تھے چنانچہ اب ان کے دل میں ایک خیال آیا کہ اپنی والدہ سے ہو آؤں مل آؤں اور اپنے بھائی سے بھی ملوں تو چنانچہ حضرت شعیب علیہ السلام سے آپ نے اس کا تذکرہ فرمایا اور اجازت طلب کی کہ اگر اجازت دی جائے تو اس مقصد کے لیے میں مصر کا سفر اختیار کر لوں حضرت شعیب علیہ السلام نے صرف یہ نہیں کہ آپ کو اجازت دے دی بلکہ اپنی بیٹی جو اس وقت آپ کی بیوی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس کو بھی ساتھ لے جانے کی اجازت دے دی فرمایا وَسَارَ بِأَهْلِهِ تو موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر والوں کو لے کر مصر کی طرف روانہ ہو گئے تفاسیر میں آتا ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو روانہ ہوتے وقت کچھ بھیڑ بکریاں بھی ساتھ کر دی ان کے اور کچھ مال بھی اپنی بیٹی کو دے دیا اس کے علاوہ ایک خادم بھی ساتھ روانہ کر دیا مفسرین اکرام فرماتی ہیں کہ یہاں پر اس بات سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہوتا ہے
कि अगर खावंद कहीं दूर किसी और जगह जा रहा हो और वो अपनी बीवी को भी अपने साथ ले जाना चाहे तो वो ले जा सकता है। उसकी बीवी के जो वालिदैन हैं यानी लड़की के वालिदैन, उनको यह हक नहीं पहुंचता कि वो रुकावट डालें कि हमारी बेटी को साथ न ले जाओ। यही कानून है शरीयत का। कुछ लोग निकाह के वक्त ऐसी शरायत लिख देते हैं जो गलत होती हैं। उनमें से शर्त ये भी लगा दी जाती है कि हमारी बेटी को किसी दूसरे शहर नहीं ले जाएगा या किसी दूसरे मुल्क नहीं ले जाएगा। ये शर्त दुरुस्त नहीं है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि निकाह की शरायत में से वही शरायत पूरी करना जरूरी है जो जायज शरायत हो, यानी जो शरीयत के मुताबिक हो। अगर कोई शर्त शरीयत के खिलाफ है तो उसकी पाबंदी लाजमी नहीं होती। जायज शरायत में से ये लिखा जा सकता है कि बीवी को आराम और सुकून से रखा जाएगा, उसके खर्च खुराक का इंतजाम किया जाएगा और जरूरत के मुताबिक उसको जेब खर्च दिया जाएगा, उसको मारा पीटा नहीं जाएगा, उसके साथ अच्छा सलूक किया जाएगा। ये वो चीजें हैं जो शरायत में लिखी जा सकती हैं और इन पर अमल करना भी जरूरी होता है। मगर अगर कोई ये शर्त लिखे कि सफर पे जाना चाहे अगर खावन तो बीवी साथ नहीं ले जाएगा तो ये शर्त नाजायज है। इसी तरह एक शर्त और भी हमारे यहाँ लिखी जाती है आजकल जो सरासर गलत है, और वो ये लिखी जाती है कि हालात चाहे जैसे भी हो जाएं खावन दूसरी शादी नहीं करेगा। ये भी शर्त बातिल है। शरीयत ऐसी शरायत को तस्लीम नहीं करती। हाँ, अलबत्त इसकी जगह ये लिखा जा सकता है, ये शर्त लगाई जा सकती है कि अगर दूसरी शादी कर ली तो इस सूरत में अपनी पहली बीवी को हालात के मुताबिक खर्च अदा करेगा और उसको तंगी नहीं देगा। इस किस्म की शरायत लिखी जा सकती है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने अहल अयाल को साथ लेकर, भेड़ बकरियों को साथ लेकर सफर पर रवाना हो गए। जो रास्ता मदियन से मिस्र की तरफ जाता था, दरमियान में ही सहराए सीना भी है जो एक वादी है, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसी वादी से गुजर रहे थे। रात का वक्त हुआ और चूंकि मौसम भी सर्दी का था और उनकी ज़ौजा मोहतरमा को कुछ तकलीफ भी थी, तो अब जरूरत महसूस हुई कि हमारे पास अगर आग हो तो हमें फायदा पहुंचे। तो उस जमाने में यह होता था, मुसाफिर जब सफर पे जाते थे तो अपने पास वो पत्थर रखा करते थे जिनके रगड़ने से आग की चिंगारियां निकलती थीं और उसके जरिए से फिर आग जलाया करते थे, जिस तरह आजकल माचिस होती है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी घास फूस इकट्ठी की और उसके बाद उन पत्थरों को रगड़ा ताकि चिंगारी निकले और घास वगैरह आग पकड़ लेगी, फिर लकड़ियां रख दी जाएंगी ऊपर तो आग भड़क उठेगी। मगर आज वो पत्थर काम नहीं कर रहे थे। चुनाचे आनस मिन जानिबी तूर नारा, दूर से आग जलती हुई देखी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, तो कौल अली अहली ही अपनी बीवी से फरमाने लगे, इम कुसु इन्नी आनस तो नारा, तुम यहीं ठहरो, मैंने आग देखी है, लअल्ली आतीकुम मिन्हा बेखबर, शायद कि मैं तुम्हारे लिए वहां से कोई खबर लाऊं, क्योंकि रास्ता भी भूल चुके थे, रास्ता सही तरह पर मालूम नहीं था कि हम किस तरफ जा रहे हैं और कौन सा रास्ता मिस्र की तरफ जाता है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस ख्याल से फरमाया कि शायद आग जहां पर जलती नजर आ रही है, शायद वहां पर कोई आदमी मिल जाए, वहां पर कोई मौजूद होगा तो उससे रास्ता मालूम कर लिया जाएगा। और फरमाया, औ जज़वति मिनन नार, या मैं आग का कोई अंगारा ही सुलगा कर ले आऊंगा, लअल्लकुम तस्तलून, ताकि तुम आग सेंक कर सुकून हासिल करो। फलम्मा अताहा, जब आप उस आग के करीब पहुंचे, नूदिया मिन शातिल वादिल अयमन फिल बुकअतिल मुबारकति मिन शजरा, तो आपको यानी हजरत मूसा अलैहि सलाम को आवाज दी गई वादी की दाएं तरफ के मुबारक खित्ते में एक दरख्त से। हो सकता है कि हजरत मूसा अलैहि सलाम पहाड़ की जिस सिमत में सफर कर रहे थे वहां से वो मुकद्दस वादी दाएं तरफ पड़ती हो, शायद इसलिए यहां पर यही तस्करा फरमाया। और ये वादी मुकद्दस इसलिए कि इस पर अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात का नुजूल हो रहा था। सूरत तौहा में है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ऐ मूसा, इन्नी अना रब्बुका फखला अना अलैक,
इन्नका बिलवादिल मुकद्दस तुआ, मैं तेरा परवरदिगार हूँ, अपने जूते उतार दो कि अब तुम एक मुकद्दस वादी वादी तुआ में हो। जो मुकद्दस मकामात होती हैं जैसे मसाजिद हैं या हरम शरीफ है तो वहां पर भी जूते उतारने का हुक्म है। बैतुल्ला शरीफ और हरम में हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात का जहूर होता है, तो इसलिए वहां भी जूते उतार लिए जाते हैं और बाअदब होकर वहां दाखिल हुआ जाता है। तो यहाँ भी इरशाद फरमाया कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस मुकद्दस वादी में पहुंचे तो आवाज आई, अय्या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन, ए मूसा मैं तमाम जहानों का परवरदिगार अल्लाह हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस मकाम पर गए तो कोई खबर मालूम करने के लिए गए थे कि कोई रास्ता बताने वाला कोई मिल जाएगा या वहां से आग ले आऊंगा, मगर वहां पर तो मामला कुछ और ही पेश आया। सूरत तौहा में है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, व अनख्तरतुका फस्तमी लिमा युहा, कि मैंने तुझे रिसालत के लिए मुंतखब कर लिया है, पस सुनो जो कुछ आपकी तरफ वही की जाती है। और अब जो पैगाम आपको दिया जा रहा है, मेरा पैगाम लेकर अब फिरौन के पास तुम्हें जाना होगा, और फिरौन के पास जाकर दो बातें करनी है, दो मकासिद हैं। एक बात तो ये करनी है फिरौन से कि मैं अल्लाह का भेजा हुआ रसूल हूँ, और दूसरी बात आपने ये करनी है फिरौन से कि बनी इसराइल को आजादी दे दीजिए और उसे हमारे साथ भेज दे। तो फरमाया, वान अलक आसाक, कि ए मूसा अलैहिस्सलाम अपनी लाठी जमीन पर डाल दो। मोजज़े का इज़हार हो रहा है, पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी रबूबियत का तारुफ कराया और उसके बाद फिर मोजज़े का इजहार। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर लाठी फेंक दी, फलम मारआहा तहतज, फिर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस लाठी को देखा जिसे फेंका था तो वो हरकत कर रही थी, कअन्नहा जान, गोया कि वो सांप है। जब ये देखा तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम घबरा गए, वल्ला मुदबिरं वलम युआक्किब, पीठ फेर कर भागे और पीछे मुड़कर भी न देखा, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या मूसा अखबिल वला तखफ, ए मूसा आगे आओ, डरो नहीं, इन्नका मिनल आमिनीन, बेशक तुम अमन वालों में से हो, आपको कोई खतरा नहीं है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जो लाठी थी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास उस वक्त, ये वो लाठी थी जो हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दी थी जब वो मदियन से रवाना हो रहे थे, कि रास्ते में तुम्हारे काम आएगी, बकरियों को हांकने के लिए भी और बकरियों के लिए दरख्तों से पत्ते झाड़ने के लिए भी। और बाद मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम ने जो लाठी दी थी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, असल में ये लाठी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की थी, और फिर वो सिलसिला बसिलसिला चलती हुई हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम तक पहुंची, और फिर वो हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दे दी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मौजज़ा अता कर दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी ने सांप का रूप धार लिया। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दूसरा हुक्म दिया, उसलुक यदका फी जेबिक, अपना हाथ अपने गरीबान में डालो, तखरुज बैदा मिन गैर सू, ये निकलेगा बिल्कुल सफेद बगैर किसी तकलीफ या बीमारी के। एक सफेदी वो भी होती है जो जिल्द पर असर छोड़ जाती है, जैसे बर्स का मर्ज होता है, जिल्द सफेद हो जाती है, बीमारी है, लेकिन फरमाया कि ये बीमारी की किस्म की सफेदी नहीं होगी, बल्कि ये मौजज़ाना तौर पर हाथ सफेद निकलेगा और नूरानी होगा, इसके अंदर नूरानियत होगी, सूरज की तरह चमक रहा होगा। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में खौफ था, लाठी सांप बन गई, अजीब बात थी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखी, और फिर फिरौन के पास भेजा जा रहा है, इसलिए भी खौफजदा थे, और हाथ को जब सफेद चमकता हुआ देखा तो ये भी खौफ का जरिया बन गया। तो इन हालात में परवरदिगार आलम ने फरमाया, वज़मुम इलैका जनाहक मिनर रहब, जब आप इन चीजों का खौफ महसूस करें तो अपने बाजू अपने जिस्म के साथ मिला लें और उन्हें खुला न छोड़ें, आपकी खौफ जदगी फौरन दूर हो जाएगी और आपके दिल के अंदर तख़वियत पैदा हो जाएगी। फरमाया, फज़ानी का बुरहानान मिन रब्बिका इला फिरौन व मलाइह, फिरौन और उसके सरदारों की तरफ अपने रब की ये दो निशानियां, यानी ये लाठी वाली निशानी
और रोशन हाथ वाली निशानी लेकर फिरौन के पास जाओ। इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, बेशक वो नाफरमान लोग हैं। और सूरत तौहा में फरमाया इज़हब इला फिरौन इन्नहु तगा, फिरौन के पास जाओ वो बड़ा सरकश हो चुका है। वैसे तो सारी कौम के अंदर तकब्बुर भरा हुआ था मगर फिरौन उन सब से ज्यादा मुतकब्बिर था। उसने कहा था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कि आप किस इलाह की किस माबूद की बात करते हैं, माज़ुल्लाह मेरे सिवा कौन इलाह और माबूद है। मेरी सल्तनत को देखो, क्या मेरी सल्तनत में नहरें नहीं चलती, मेरी सल्तनत में डैम बने हुए नहीं हैं, क्या यहाँ पर फसलें काफी मिकदार में नहीं पैदा हो रही, हर चीज की क्या मेरे यहाँ फरावानी नहीं है, और जिसको मैं चाहूँ जिंदा रखूँ, जिसको चाहूँ खत्म कर दूँ। कितने बच्चे मैंने कत्ल कर दिए, मैं उनको जिंदा नहीं रखना चाहता था, उनको मौत के मुंह में उतार दिया, क्या ये सब कुछ मेरे इख्तियार में नहीं है। अगर ये सब कुछ मेरे इख्तियार में है तो फिर तुम हमें किस खुदा से डराते हो, माज़ुल्लाह। तो फिरौन की तरफ जब हुक्म मिला जाने का हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुछ मुश्किलात का जिक्र किया। قال ربي اني قتلت منهم نفسا, कहने लगे ऐ परवरदिगार मैंने उनका एक आदमी कत्ल कर दिया था और फिर गिरफ्तारी के खौफ से वहां से मैं निकल पड़ा था और मिस्र से निकलकर मदियन चला गया था। 10 साल मैंने वहां इस हाल में गुजारे, अब जब फिरौन के पास जाऊंगा فأخاف أن يقتلون, तो मुझे खतरा है कि वो मुझे कत्ल कर देंगे, क्योंकि मैंने उस शख्स को जानबूझकर तो कत्ल नहीं किया था, वो तो एक मजलूम की मदद के लिए मैं आगे गया था और मैंने उसको हटाने के लिए एक घोंसा मारा था और उसी घोंसे से उसी मुक्के से उसका काम तमाम हो गया था, लेकिन फिरौनी तो ये बात नहीं समझते, वो मुझे नहीं छोड़ेंगे। और दूसरी बात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बतौर सिफारिश के फरमाई कि अगर मैंने जाना ही है फिरौन के पास और बड़े सरदारों के पास जाकर मैंने बात करनी भी है, तो फिर परवरदिगार ऐसा कीजिए वह आखी हारून हुआ अफसह मिन्नी लिसाना, तो फिर मेरे भाई हारून जबान के लिहाज से मुझसे ज्यादा फसीह हैं, क्योंकि मेरी जबान में तो कुछ लुकनत है और वो अच्छे तरीके से खुलकर और साफ बात कर सकते हैं। فَأَرْسِلْهُ مَعِيَ رِدْعَيْنِ يُصَدِّقُونِي, पस ए परवरदिगार मेरे भाई को मेरे साथ मेरा मुआवन बना दीजिए, मेरे साथ भेज दीजिए, वो मेरी तस्दीक करेगा और वो बताएगा कि हम वाकई अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं और तुम्हें सीधे रास्ते की तरफ दावत देने के लिए आए हैं, हमें परवरदिगार आलम ने भेजा है इसलिए कि इन्नी अखाफ अन युकज़्ज़िबून, मैं खौफ खाता हूँ कि वो लोग मेरी तकजीब करेंगे, वो लोग मुझे झुटला देंगे। सूरत तौहा में है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, अल्लाह मेरी जबान में जो लुकनत है जो ग्रह पड़ी हुई है इसको भी खोल दीजिए, और साथ भाई के लिए भी भाई के मुआमिन बनने की सिफारिश भी की थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दोनों दुआएं कबूल कर ली, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की लुकनत भी तकरीबन दूर हो गई और हजरत हारून अलैहिस्सलाम को भी नबुवत अता करके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ बतौर मुआमिन के भेजा। रिवायात में आता है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब बच्चे थे बचपन में थे तो फिरौन कभी कभार गोद में उठा लेता था, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अजीब हरकत करते थे, कभी फिरौन के मुंह पे थप्पड़ लगा लिया, कभी उसकी आंख में उंगली डाल दी। जब ये बातें देखता तो फिरौन एक दिन कहने लगा अपनी बीवी से हजरत आसिया से कि मुझे लगता है कि ये बच्चा बड़ा खतरनाक है और शायद ये वही बच्चा न हो जो हमारी सल्तनत के लिए हमारे इख्तदार के लिए जवाल का बायस बनने वाला है। बीवी ने कहा कैसी गलत बातें करते हो, मासूम बच्चा है, बच्चे कहाँ समझते हैं। उसने कहा फिर इसका इम्तिहान लेते हैं, और इम्तिहान ये लिया गया कि एक तरफ हीरे रख दिए गए चमकते हुए, दूसरी तरफ दहकते हुए अंगारे रखे गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को साथ बिठा दिया गया कि अब देखते हैं ये इम्तिहान है कि ये ना समझ है या समझदार है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हीरों की तरफ हाथ बढ़ाने लगे, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ को अंगारों की तरफ फेर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक लाल रोशन दहकते हुए अंगारे को उठाया और जूं ही उठाया फौरन उसको मुंह में ले गए, और वो जब नाजुक जबान पे लगा तो उस अंगारे की वजह से
नाजुक रगें कुछ जल गईं, जिसकी वजह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जबान मुबारक में लुकनत आ गई थी। तो यहाँ पर जब दुआ की तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुआ कबूल फरमा ली और उनकी लुकनत दूर हो गई। तो फरमाया قال سنشد عضدك بأخيك, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हम तुम्हारे भाई के साथ तुम्हारे बाजू को मजबूत करेंगे, यानी हारून अलैहिस्सलाम को भी नबूवत अता करके तुम्हारी ताईद के लिए तुम्हारे साथ भेजेंगे। और वैसे भी भाई दस्तो बाजू हुआ करते हैं अपने भाइयों के। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस मौके पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खौफ को दूर करने के लिए साथ तसल्ली भी दी, फरमाया वनजअलु लकुमा सुल्ताना, हम तुम दोनों भाइयों को गलबा अता करेंगे और फिर उसका नतीजा ये होगा फला यसलून इलैकुमा, कि फिरौन और उसके हवारी और आपके मुखालिफिन वो आप तक नहीं पहुंच सकेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसा इंतजाम फरमाएंगे कि फिरौन और फिरौन के हवारी कोई नुकसान आपको नहीं पहुंचा सकेंगे। और फिर ऐसा ही हुआ कि फिरौन जैसे जाबिर हुक्मरान और पूरी कौम के सामने ये दो अकेले बंदे ही खड़े थे और उनकी आंखों में आंखें डालकर ही बात कर रहे थे, मगर किसी में जुरत नहीं थी कि इनकी तरफ हाथ बढ़ा सकें। बल्कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब देखते तो फिरौन भी और उसके हवारी भी अपने औसान खता होते देखते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया अलैहिस्सलाम को ऐसा रोब अता फरमाया होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो मदीना मुनव्वरा में काफिर भी थे, यहूदी भी थे, मुनाफिकीन भी थे। तो हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दिल में ख्याल आया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले हैं और मैं क्यों ना उनकी हिफाजत करूँ और उनके लिए पहरा दूँ। चुनाचे हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हथियार पहनकर आपके पास हाजिर हुए और अपना मकसद बयान किया कि हजरत मैं पहरा देना चाहता हूँ हिफाजत के लिए। तो दूसरी तरफ अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम आ गया सूरत मायदा में कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ए अल्लाह के रसूल आप अपना तबलीगी मिशन जारी रखें। और फिर आगे फरमाया वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, और अल्लाह तबारक व तआला दुश्मनों से आपकी हिफाजत फरमाएंगे। जब ये आयत नाजिल हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर मुबारक से बाहर तशरीफ लाए और हजरत साद से फरमाया कि अपना पहरा हटा दो, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी हिफाजत का जिम्मा खुद उठा लिया है। चुनाचे हजरत साद मुतमईन होकर अपने घर वापस चले गए। तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिस्सलाम 40 साल से ज्यादा अरसा तक फिरौनियों के दरमियान रहे और तबलीग का हक अदा करते रहे, मगर इस पूरे अरसे में अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों भाइयों की हिफाजत फरमाई। तकलीफें आती रहीं, परेशानियां आती रहीं, यहां तक कि एक मौका पर इसराइलियों ने शिकायत भी पेश कर दी कि ऐ मूसा आपका मदियन से वापस आना हमारे लिए तकलीफों में कमी लाने के बजाय इजाफे का बायस बना है। हम पहले भी जुल्म का शिकार थे, फिरौन की तरफ से हम पर बड़े जुल्म हो रहे थे, बड़ी मुसीबतें हम पे नाजिल हुआ करती थीं, और अब भी उसमें कमी नहीं आई। तो इस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को तसल्ली देते हुए फरमाया इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरु इन्नल अर्ज़ लिल्लाह यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादिही वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, सूरह आराफ, कि अल्लाह तबारक व तआला से मदद तलब करो और सबर करो, बेशक सारी जमीन के मालिक अल्लाह ही हैं, वो अपने बंदों में से जिसे चाहते हैं इस जमीन का वारिस बना देते हैं और आखिरकार बेहतर अंजाम उनका होगा जो मुत्तकी हैं। हदीस शरीफ में आता है कि इसी तरह की शिकायत एक सहाबी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी की थी। उसने अर्ज किया था कि कुफार मक्का बड़ी तकलीफें पहुंचा रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबर करो, तुम अभी से घबरा गए हो, पहली उम्मतों के लोगों के सरों पर आरे रख कर उनके जिस्मों को दो टुकड़े कर दिया गया, उन्होंने बर्दाश्त किया, मगर तुम काफिरों की सिर्फ बदसलूकी बर्दाश्त नहीं कर सके। याद रखो आखिरकार अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें ही गलबा अता फरमाएंगे, मगर आजमाइशें जरूर आएंगी। कामयाबी उन लोगों को मिला करती है जो आखिर वक्त तक
सिरात मुस्तकीम पर डटे रहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तसल्ली देते हुए फरमाया, बी आयातिना, हमारी ये दो निशानियां लेकर फिरौन और उसके सरदारों के पास जाओ, अंतुमा व मनित्तबअकुम अलगालिबून, तुम दोनों और तुम्हारे पैरोकार ही गालिब होंगे। और फिर आगे जिक्र चल रहा है कि बिलाखिर कामयाबी ईमान वालों के हिस्से में आई और फिरौन और उसके सारे हवारी बहर कुलजम में गर्क कर दिए गए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।